नशिराबाद टोल नाक्यावर वाघाच्या कातडीसह तस्करी करणाऱ्या टोळीला अटक जळगाव वनविभागाची कारवाई जळगाव तालुक्यातील नशिराबाद येथील टोल नाक्यावर कस्टम खात्याने केलेल्या कारवाईत वाघाच्या कातडीसह त्यांची तस्करी करणाऱ्या टोळीला शुक्रवारी सव्वीस जुलै रोजी रात्री अकरा वाजता अटक करण्यात आल्याने खळबळ उडाली आहे याप्रकरणी जळगाव वन खात्यात विविध कलमानुसार गुन्हा दाखल करण्यात आला या संदर्भात मिळालेल्या माहितीनुसार नशिराबाद टोल नाका येथे वाघांच्या कातडीसह एक टोळी आल्याची माहिती वन खात्याला मिळाली होती त्यानुसार शुक्रवारी सव्वीस जुलै रोजी रात्री अकरा वाजता सापळा लावला त्या दोन मोटारसायकलीवरून एकूण पाच जण जात असताना त्यांना अटक करण्यात आली त्यांची तपासणी केली असता त्यांच्याकडून वाघाची कातडी जप्त करण्यात आली या वाद वाघाची शिकार कुणी व कशी केली याची माहिती समजली नाही मात्र वाघ हा दुर्मिळ प्राणी असल्याने त्याची कातडी जप्त करण्यात आल्याने परिसरात एकच खळबळ उडाली आहे यात बागाची शिकार मध्य प्रदेशात करून याची कातडी महाराष्ट्रात विकण्यासाठी आणली असल्याचा अंदाज व्यक्त करण्यात येत आहे दरम्यान वन खात्याच्या अंतर्गत असलेल्या कस्टम विभागाने यासंदर्भात पाच जणांना अटक केली आहे या आरोपीमध्ये अजवर सुजात भोसले वय पस्तीस राहणार हलखेडा तालुका मुक्ताईनगर कंगनाबाई अजवर भोसले वय तीस राहणार हलखेडा तालुका मुक्ताईनगर रहीम रफीक पवार राहणार हलखेडा तालुका मुक्ताईनगर तेवाबाई रहीम पवार राहणार हलखेडा तालुका मुक्ताईनगर मोहम्मद अतहर खान वय अठ्ठावन्न राहणार भोपाळ मध्य प्रदेश या पाच आरोपींचा समावेश आहे या सर्वांना अटक करण्यात आली असून त्यांच्या विरुद्ध वन्य खात्याच्या कलमाच्या अंतर्गत गुन्हा दाखल करण्यात आला आहे कस्टम्स डिपार्टमेंट पुणे कस्टम्स डिपार्टमेंट नागपुर ये दोनों साथ में एक ऑपरेशन किया है तो कल सुबह लगभग साढ़े आठ बजे रर्शिदाबाद टोल नाका पे उन्होंने एक ऑपरेशन करके छः को उनका कस्टडी में लिया है तो उन्होंने चेकिंग में पता चला उनका पास एक टाइगर का स्किन था तो ग्राउंड अरे टाइगर का स्किन था तो वो इन्फॉर्मेशन हमें उन्होंने शेयर किया है फिर हमारा बनवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उनका कोऑर्डिनेट करके हमने इन्वेस्टिगेशन चालू किया इन्वेस्टिगेशन में पता चला है टोटल छः आरोपी हमारे कस्टडी में था छः में से दो महिला है और फोर जेंट्स थे उसमें से चार लोग यहाँ मुक्त नगर यहाँ पे मुक्त नगर में एक गांव को बॉर्डर मध्य प्रदेश महाराष्ट्र बॉर्डर का बिलोंग करते है वो लोग था भोपाल सो तो जब उनका इन्वेस्टिगेशन किए थे हमें पता चला वो शिकारी लगभग दो तीन महीने पहले हुआ करते समर टाइम में हुआ करते सो तो फिल्मेरी इन्वेस्टिगेशन में जो हमें पता चला वो समर मंथ में हुआ मध्य प्रदेश बॉर्डर पर फिर हमें उनको अरेस्ट किया छह लोगों को अरेस्ट किया अभी तो हमारा फॉरेस्ट कस्टडी में है अभी लोग तो। तो आगे हमें ये इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा वो स्किन टाइगर स्किन जो हमने पकड़ा कस्टम्स डिपार्टमेंट का साथ वो किसको भेजने वाला था और कहाँ से उन्होंने शिकारी करके उसको लेके आया ये हमारा इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा और साथ साथ में जो टाइगर स्किन हमें मिला उसका ऑथेंटिसिटी वो सच में टाइगर स्किन है क्या वो चेक करने के लिए हम हैदराबाद में सेलेर मॉलिकुलर बायोलॉजी लैब है उसको भेजना पड़ेगा और आ, इन्वेस्टिगेशन uh, ऑफिसर हमारा कंजरवेटर ऑफ फॉरेस्टदार है वो आगे इसको इन्वेस्टिगेशन करेगा हम मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ में कोऑर्डिनेट करके कर रहे हैं बस हाँ नहीं मतलब ऐसा अभी तक वो ओपन केस है इन्वेस्टिगेशन चालू अभी तक ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं पता हमें टोटल छः लोग है इसमें दो महिला है और चार्जोज हिस्ट्री देखा जाए तो उनका एक हिस्ट्री है उनका जो मेन एक्व है उनका तो इसकी पहले फॉरेस्ट ऑफेंस हिस्ट्री है करके इनिशियल रिपोर्ट में पता चला लेकिन उसका डिटेल इन्वेस्टिगेशन होने के बाद ही पता चलेगा बाकी लोग इन्वॉल्वमेंट क्या था कि तस्करी में उनका इन्वॉल्वमेंट था इसकी पहले तो ज़्यादा डिटेल इन्वेस्टिगेशन होने के बाद पता चलेगा एक आ, सा वाला हाँ वो तो नॉर्मली तो आ, मार्केट वैल्यू तो हमें तो पता नहीं हम डिस्कोज भी नहीं करते रीज़न ये होता है रीजन ये होता है जब स्किन का वैल्यू हमें पब्लिक को डिस्कोज किया तो वो तो एक मोटिवेशन होता है तो बहुत सारा गाइडलाइंस है नॉर्म्स भी है कभी महंगाई महंगाई है महंगाई